ਕੋਈ ਰਾਹ ਪਿਆ ਜਾਣੇ ਜਾਂ ਵਾਹ ਪਿਆ ਜਾਣੇ। ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੇ ਮਨਜ਼ੂਰ ਸ਼ੁਦਾ ਠੇਕੇਦਾਰਾਂ ਚੋਂ ਇੱਕ ਨਾਂ ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਠੇਕੇਦਾਰ ਦਾ ਵੀ ਹੋਇਆ ਤੇ ਉਹ ਇਤਫਾਕ ਨਾਲ ਮੈਂ ਹੀ ਹਾਂ। ਇਹਦਾ ਇਹ ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੈਂ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਹੀ ਕੋਈ ਰਾਜ ਮਜ਼ਦੂਰ ਸਾਂ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਲੇਲਿਆਂ ਦਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਕਰਦਾ ਸਾਂ, ਸਗੋਂ ਤੇ ਉਹ ਲੇਲਿਆਂ ਦਾ ਟਰੱਕ ਭਰ ਕੇ ਲਿਆ ਕੇ ਮੰਡੀ 'ਚ ਖਿਲਾ ਰਿਹਾ। ਗੋਸ਼ਤ ਨਾਲ ਰੋਟੀ ਖਾਣ ਲੱਗਾ ਤੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਲੇਲਾ ਭੌਂਕ ਪਿਆ। ਮੈਂ ਬਾਕੀ ਲੇਲੇ ਚੈੱਕ ਕੀਤੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਧੋਖਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੁੱਤੇ ਰੰਗ ਕਰਕੇ ਦੇ ਦਿੱਤੇ। ਉਹਦੇ 'ਚੋਂ 1.5 ਲੱਖ ਰੁਪਈਏ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਕੰਮ ਸਿੱਖ ਲਿਆ ਤੇ ਹੁਣ ਸ਼ੁਕਰ ਕਿ ਮੈਂ ਬਿਹਤਰੀਨ ਠੇਕੇਦਾਰ ਹਾਂ। ਇਹ ਘਰ ਵੀ ਮੈਂ ਹੀ ਬਣਾਇਆ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਲੋ ਦੱਸੋ, ਉਹ ਮੈਂ ਇਕੱਲੇ ਹੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰੀ ਜਾਣ ਡਿਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਆਸ਼ਿਕ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਰਹਿ ਗਏ? ਕਾਕਾ ਉਠਾ ਲੋ ਆਪਣਾ ਕਾਕਾ। ਉਹ ਹਜ਼ੂਰ ਮੈਂ ਮਕਾਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਡਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਵਿੱਚ ਛਾਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਧਰੇ ਕਾਕਾ ਪਾ ਲਿਆ। ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਆਸ਼ਿਕ ਸਾਹਿਬ, ਮੈਂ ਫੀਤਾ ਲਾ ਕੇ ਹਰ ਥਾਂ ਮਿਣੀ ਹੈ ਜੀ, ਕਿਧਰੇ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਜੀ ਨਿਕਲਿਆ। ਫਰਕ ਨਿਕਲਿਆ ਇੱਥੇ ਕਦਰਾਂ? ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਜੀ? ਫਰਕ ਸਾਡੇ ਮੁਕਦਰਾਂ 'ਚ। ਕੀ ਮਤਲਬ? ਮਤਲਬ ਹੁਣ ਤੈਨੂੰ ਮਤਲਬ ਦੱਸਣਾ ਪਏਗਾ ਦਾਦਾ। ਮੈਂ ਕਦੀ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਪੁੱਛਿਆ? ਕਿਸ ਗੱਲ ਦਾ? ਆ ਐਡੇ ਕੁ ਮੂੰਹ ਤੇ ਤੂੰ ਐਡੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਮੁੱਛਾਂ ਰੱਖੀਆਂ, ਮੈਂ ਕਦੀ ਪੁੱਛਿਆ? ਕਦੀ ਹੋਰ ਮਤਲਬ ਪੁੱਛਿਆ ਹੋਵੇ ਕੋਈ? ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਆਮ ਸਮਝ ਕੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਜਦਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਬਿਹਤਰੀਨ ਹਸਪਤਾਲ ਮੈਂ ਬਣਾਏ। ਤੂੰ ਜਨਾਬ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਖਾਣਾ ਖਾਣ ਵਾਲਿਆ ਜਾ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ? ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਹੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਰਹੇ। ਅੱਛਾ ਹਜ਼ੂਰ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾ ਪੁੱਲ? ਹਾਂ ਪਹਿਲਾ ਪੁੱਲ। ਹਾਂਜੀ ਪਹਿਲਾ ਪੁੱਲ ਮੈਂ ਹੀ ਬਣਾਇਆ ਜੀ। ਅੱਛਾ, ਜਦੋਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਪੁੱਲ ਬਣਾਇਆ ਤੇ ਉਹਦਾ ਇਫਤਤਾਹ ਕਰਾਇਆ ਮੈਡਮ ਨੂਰਜਾਨ ਕੋਲ। ਮੈਡਮ ਨੂਰਜਾਨ? ਲੋ ਜੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨੇ ਗਾਇਆ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਨਹਿਰ ਵਾਲੇ ਪੁੱਲ ਤੇ ਬੁਲਾ ਕੇ ਤੇ ਆਪ ਮਾਹੀ ਮਾਹੀ ਭਲਾ ਉਹਨੇ ਕਿਹਨੂੰ ਕਿਹਾ? ਕਿਹਨੂੰ ਕਿਹਾ? ਜਨਾਬ ਨੂੰ। ਤੈਨੂੰ? ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਏਅਰਪੋਰਟ ਤੇ ਪਕਾਨੇ ਵੇਚਣ ਵਾਲੇ ਆ ਤੈਨੂੰ? ਹਜ਼ੂਰ, ਠੇਕੇਦਾਰ ਦਾ ਪਕਾਨੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਵਾਸਤਾ ਹੈ? ਅੱਛਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਦਾ ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ ਸਮਝਿਆ। ਮਤਲਬ ਮੇਰਾ ਇਹ ਠੇਕੇਦਾਰ? ਹਾਂਜੀ। ਕਿ ਮੈਂ ਚਾਹਨਾ ਕਿ ਮੇਰੀ ਕਮਿਸ਼ਨ ਕਲੀਅਰ ਕਰ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰਾ ਬਿੱਲ ਦਵਾਓ ਤੇ ਆਪਣੀ ਕਮਿਸ਼ਨ ਲਵੋ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨ ਡਿਆ। ਤੁਸੀਂ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਹੋਰਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੋ ਨਾ ਜੀ। ਮੈਂ ਉਹੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਡਿਆ ਕਿ ਕਮਿਸ਼ਨ ਮੇਰੀ ਕਲੀਅਰ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹ ਕੌਣ ਹੈ? ਇਹ ਮਲਕਾਣੀ ਹੈ, ਮਲਕ ਦੀ ਬੀਵੀ। ਅੱਛਾ, ਮਲਕ ਆਵੇ ਮਲਕਾਣੀ ਆਵੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ। ਮੈਂ ਕੋਈ ਬੱਚਾ? ਮੂੰਹ ਤਾਂ ਤੇਰਾ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਲਾ ਹੀ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੋ, ਬਿੱਲ ਦਵਾਓ ਤੇ ਕਮਿਸ਼ਨ ਲਵੋ। ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਾ ਲੱਗੇ। ਸਲਾਮ ਜੀ। ਵਾਲੇਕਮ ਅਸਲਾਮ। ਓ ਅਬੀ ਤੂੰ ਆ ਗਿਆ? ਜੀ ਜੀ। ਨੇ ਅਬੀ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰਾ ਹੀ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਸੀ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਖੈਰੀਅਤ ਸੀ? ਬਈ ਤੇਰੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਬੁਰਕੀ ਦੇ ਕੇ ਚੂਹਾ ਫੜਨਾ ਸੀ। ਉਹ ਉਹ ਠੇਕੇਦਾਰ ਜੀ ਆਹ ਮਕਾਨ ਬਣਾ ਰਿਹਾ ਆਪਾਂ। ਵੀ ਆ ਠੇਕੇਦਾਰ? ਹਾਂ ਜੀ, ਮੈਂ ਹੀ ਮਕਾਨ ਬਣਾਇਆ ਜੀ ਸਾਰਾ। ਅੱਛਾ ਜੀ ਜੀ। ਮੈਂ ਦੱਸ ਠੇਕੇਦਾਰ, ਇਸ ਘਰ 'ਚ ਕੋਈ ਕੰਮ ਬਾਕੀ ਰਹਿ ਗਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਨਹੀਂ ਜੀ, ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋ ਗਿਆ, ਬਸ ਉਤਲੇ ਪੋਰਸ਼ਨ ਦਾ ਬਾਥਰੂਮ ਬਣ ਰਿਹਾ ਜੀ। ਅੱਛਾ, ਇਹ 5 ਕੁ ਦਿਨ ਦਾ ਕੰਮ ਬਾਕੀ ਹੈ, 5 ਕੁ ਦਿਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਹਰ ਹੀ ਬਹਿਣਾ ਪੈਣਾ ਜੀ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਟੈਲਾਂ ਲੱਗ ਗਈਆਂ ਤੇ ਫਿਰ ਜਿਵੇਂ ਮਰਜ਼ੀ ਪੈ ਕਰੋ। ਲੈ ਵੀ ਸਿਆਣੇ ਸੱਚ ਆਖਿਆ। ਜਿਸ ਘਰ 'ਚ ਜਿੰਨ ਦੇ ਰਾਜ ਵੜ ਜਾਣ ਕੋਈ ਮੁਸ਼ਕਲ ਨਾਲ ਹੀ ਨਿਕਲਦੇ ਨਹੀਂ। ਲਓ ਜੀ, ਇਸ ਵਾਰੀ ਰਾਜ ਨਿਕਲ ਜਾਣੇ ਜੇ ਜਿੰਨਾ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਹੈ, ਬਾਕੀ ਮੇਰੇ ਲਈ ਕੋਈ ਖਿਦਮਤ ਤੇ ਦੱਸੋ। ਲੈ ਵੀ ਆਸ਼ਕਾ। ਇਹ ਆਸ਼ਕ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ? ਵਿਆਹਦਾ ਨਾਂ ਆਸ਼ਕ ਹੈ। ਤੇ ਮੰਮਾ ਦਾ ਆਸ਼ਕ ਕਿਆ ਕਰੋ ਨਹੀਂ? ਹਾਂ ਮੈਂ ਦੱਸ ਰਹੀ ਸਾਂ ਕਿ ਵੀ ਪਿੰਡ ਦਾ ਚਿੱਕੜ ਲੱਥਿਆ ਹੁਣ ਕਾਫੀ ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਨੇ। ਇਹ ਪਿੰਡ ਦਾ ਸਾਰਾ ਚਿੱਕੜ ਲਾ ਲਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਧਰ ਹੀ ਢੇਰ ਕਰਨ ਡਏ ਹੋ। ਠੱਗਦਾ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ? ਗੱਲ ਕਰ। ਬੰਦੇ ਪੈ ਗਏ ਸੀ। ਹਜ਼ੂਰ, ਬੰਦਾ ਤੇ ਕੋਈ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ।
ਇਹ ਤੇ ਲੜਾਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬੰਦਾ ਨਜ਼ਰ ਹੀ ਨਾ ਆਵੇ ठीक है। 16 साल बाहां ने, 16 साल की तुहाडे पैर ने, 16 साल की तुहाडियां अखां ने, 16 साल की तुहाडा मत्था है। ये रला के कोई 64 साल बनते ने। नहीं जी, मेरा मतलब है वे हिरनी अर्गियां तुहाडियां अखां ने, चीते अर्गा तुहाडा लक है, मोरनी अर्गी तुहाडी चाल है। ये तुहानू तो चिड़ियाघर च होना चाहिए। मथे अर्गा सिरे तेरा तेनू ते अल्लाह कोल होना चाहिए। चवल जाई ना वे मथे अर्गा। मलकाने जी मैं हुण इत्थे मौजूद हां, मेरे लायक खिदमत दसो कि कमी पेशी है। लै भी ठेकेदारा, राती पहली बारी इस घर च सुती आ ते सारी रात अल्लाह अल्लाह करती रही आ। चलो ऐसे बहाने मुसलमान भी हो गए। जिसने मेन यकीन हो गया काम ठीक है, ओदो सरिया खिंच के फिर काने तुन्ने ने सारे आशिकी बन जाओ, भैणां दे डोलियां कौन तोरेगा। बचा लो इस पाकिस्तान, बचा लो इस पाकिस्तान, मैं कला किन्ना बचावा। यानी एक ठेकेदार तो मैं भरा बन जा। गल मेरी मतलब ये ठेकेदार, हाँ जी हाँ जी, के मलक आवे मलकानी आवे कमीशन की गल नहीं करनी। तुसी बेफिक्र हो जाओ, इन्हें पता लगे कि मैं इन्हें किस हद तक लुट रहा। ओए आशका, मलक साहब की आवाज, मलक साहब किथे मर गया ना। मैं वड़ियां वड़ियां बिल्डिंगां बनाउणा। अच्छा जी जी, ये सारा घर मैं ही बनाया। मलक साहब मैं दसण आया सां कि उधरले पोर्शन दा थोड़ा जिहा काम बाकी है। मलक साहब साडी कंपनी ओह कंपनी है जिहड़ी सवेरे सवेरे कई ते दाबड़े फड़ के ते चौंकां 'च बैठी हुंदी। एक गड्डी आवे सारी कंपनी ओनूं ही चमड़ जांदी। नहीं जी नहीं, साडी कंपनी ओह कंपनी है जिहड़ी एमरजेंसी 'च ग्लूकोज लवा के पई हुंदी। लतीफा सुनाना सारी जिंदगी बूहे किराएदार भी गोचर जी किराए ना दे किराए अगे हसना इत नहीं हसना लो जी मालक मकान तपे मूहे के टुर गया जी आके उन्हें लंबी गाल आंदा तू किराया नहीं देंगे किराएदार भी कोच आंदा वही का किराया मकान ही डिंगा ना लै
ਐਡਾ ਕਮਜ਼ੋਰ ਮਕਾਨ ਇਹਦੀਆਂ ਕੰਧਾਂ ਕੰਬਦੀਆਂ ਉਹ ਮਾਲਕ ਬੜਾ ਗੋਚਰ ਸੀ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਕੰਧਾਂ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਕੰਬਦੀਆਂ ਇਹ ਬੜਾ ਨੇਕ ਮਕਾਨ ਇਹ ਇਬਾਦਤ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਜਲਾਲ ਚ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਕੰਬਦਾ ਅੱਛਾ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਛੱਤਾਂ ਚ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਚੁੰਮਦੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਰੋਂਦੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਜਦੋਂ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਦਾ ਤੇ ਗਿੜਗਿੜਾਉਂਦਾ ਤੇ ਅਥਰੂ ਸੁਣਦਾ ਲੋ ਜਨਾਬ ਕਿਰਾਏਦਾਰ ਵੀ ਖੋਚਣ ਸੀ ਕਹਿੰਦਾ ਲੈ ਹੁਣ ਕਿਰਾਇਆ ਤੈਨੂੰ ਉਦੋਂ ਮਿਲੇਗਾ ਜਦੋਂ ਇਹ ਸਜਦੇ ਜਾਏਗਾ ਇੱਥੇ ਹੱਸਣਾ ਸੀ ਚਮੜਾ ਦੇ ਆ ਚਮੜਾ ਕਿਹੋ ਜਿਹੇ ਚਮੜੇ ਆ ਬੰਦਾ ਲੈ ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਆ ਜਿੱਥੇ ਨਹੀਂ ਹੱਸਣਾ ਉੱਥੇ ਆ ਜਿੱਥੇ ਹੱਸਣਾ ਉੱਥੇ ਚਲੀਸ ਮੇਰਾ ਮੂੰਹ ਬਣਾ ਕੇ ਬੈ ਗਈ ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਵੀ ਇੱਥੇ ਲਤੀਫਾ ਮੁੱਕ ਗਿਆ ਹੋਰ ਤੇਰਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ ਲਤੀਫਾ ਮੁੱਕੇ ਤੇ ਸਿੱਧੀ ਬੋਲਦੀ ਹੈ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਲਤੀਫਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਤੂੰ ਵਾਕਿਆ ਸੁਣਾਇਆ ਵਾਕਿਆ ਕਿਹੜਾ ਦਿਨ ਮੈਂ ਸੁਣਾਇਆ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਲਤੀਫਾ ਕੱਲ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਜੀ ਹੱਸਸ ਮੈਂ ਪਾਗਲ ਹੋ ਗਿਆ ਸੁਣਾ ਜਰਾ ਸੁਣਾ ਲੋ ਜੀ ਲੰਮਿਆਂ ਪੈ ਕੇ ਮੈਂ ਹੱਸਿਆ ਉਸ ਗੱਲ ਤੇ ਉਹ ਗੱਲ ਹੀ ਐਡੀ ਸੋਹਣੀ ਸੀ ਬੰਦੇ ਨੇ ਸੁਣਾਇਆ ਵੀ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਲੋ ਜੀ ਲੰਮਿਆਂ ਪੈ ਕੇ ਜੋ ਮੈਂ ਹੱਸਿਆ ਅੱਛਾ ਏਡਾ ਮੈਂ ਹੱਸਿਆ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਮਾਮਾ ਮੇਰਾ ਨਾਲ ਉਹ ਵੀ ਹੱਸਾ ਭਈ ਏਡਾ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ ਸੁਣਾ ਉਹਨੇ ਸੁਣਾਇਆ ਹੀ ਹੈ ਲੋ ਜੀ ਹੱਸਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੈਣਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਓਏ ਆਹੋ ਹੱਸਾਂਗੇ ਲੋ ਜੀ ਏਡਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਜ਼ਾ ਆਏਗਾ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਆਏਗਾ ਮਜ਼ਾ ਆਏਗਾ ਅਸੀਂ ਕਦੋਂ ਆਨੇ ਆ ਲਤੀਫਾ ਸੁਣ ਕੇ ਖੁਰਕ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਸਾਨੂੰ ਲੋ ਜੀ ਹੱਸ ਹੱਸ ਤੁਸੀਂ ਪਾਗਲ ਜਿਹਾ ਹੋ ਜਾਣਾ ਸੁਨਾਮ ਮੇਰਾ ਲੋ ਜੀ ਪਾਗਲ ਹੋ ਜਾਓਗੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਪਾਗਲ ਹੋ ਗਏ ਹੋ ਗਏ ਆ लो जी एक मरासी मकान बनाउन लै पिया मरासी तेरी कंध ते बिंगी है जा काम कर तेरी धी ने नस गए चमला ने चमला मेरा तालुक तो कोई नहीं बड़ा सीरियस मैन है मैं छत पाउन लगे गार्डन इना छोटा हो गया चलाक सी थले मुकरे कहिंदा घर वाले तुहानू मुबारक होवे उत्तों तुहाडी जगह वध गई जे निकलन लगे तो फटाफट सोफा फाड़ ले जाऊंगा नाम लतीफे सुना हसन का पता ही नहीं
अबू सऊदी अरब का बादशाह मर गया बच्चा भजा ना चौर जी कहता अबू अबू सऊदी अरब का बादशाह मर गया गोली मार अंदर स्लेट ते बौकर फाड़े ते मार छुटी सोफे तेरे को बैठा जाता तेरे वर्ग चीजा तार ते बह लें उधर पर डिगदा फिर हद हो गई चुरू च नहीं हस पैदा हों चवले हासे वाली थां होंगी सिख सवेरे सवेरे घरों निकलिया तेन बड़ा मजा आया अगे केले का छिलड़ पे सिख वेख के आंदा आए ले पाड़ अज फिर तिलका गए टाइम सारा जाया कर दिता फट के चवल जी डेढ़ सौ रुपया ना आगे चार दिन अरे मेरा टाइम जाया करता फट के सारा तेरा डांसा क्या तेरा प्योन पांच बजे फांसी दी काम करता नहीं मर्द साहब फट के तो ले आया है ये चवल ये बंदा बात पानी कितना हार्ड टिकटर काम करता है लगा कराम लास्ट में अपना आशका जी मर्द साहब और मैंने पिंडो शहर के गए हूँ मेरा बड़ा बंदा बनने का प्रोग्राम की पढ़ाई चल साहब और तुम पिंड छोड़ के शहर आ गए हो पार्टियां मिलावांगा जिहड़ियां तुहाडे नाल मनसूबे बना के तुहाडे मनसूबे नूं कामयाब करनगियां तुसीं करोड़पति अरबपति खरबपति हांजी ते किहड़ियां पार्टियां मिलाईयां ने पार्टियां दे सिलसिले च अज सब तों पहले अपनी उम्र ठेके लवांगे सड़क बना दी मैं
ਬਿਚਾਰੀ ਭੁੱਖਾਂ ਦੀ ਮਾਰੀ ਯਤੀਮ ਜੀ ਗਰੀਬ ਜੀ ਮਸਕੀਨ ਜੀ ਕੁੜੀ ਮਾਂ ਅੰਦਰ ਖੁੱਲੀ ਬਿਚਾਰੀ ਲਾਈ
मेरे मगर ना टोर पाया। अच्छा मैं अके अके यो पीछे पीछे मैं फिर एक थां खलो ही गया, फिर कुड़िया खा निकल गई। स्टेशन ते एक बाबा खलोता होएगा, ओदे सजे पासे डाकखाना आया। क्यों नहीं तू? अब मेरे दिमाग से निकल गया, मैं तारे ने लैंड होना है मेरे दिमाग को। अस्के भाई अस्के, अस्के भाई अस्के, शहर आऊंगे ही मैं तो दिमाग क्यों कटता? पकड़े शनाख्ती कार्ड वाले खाने जो तो नहीं कटता। ये पुराने रिश्ते है नवे जो कलरक की गलती है मेरा कोई नहीं। काश हट तेरी मां जिंदी होती ओने तुम्हें इन हरकतों को रोक लेना है। ओनू मैं दसता के इनिया मनता मन के इन्हें जतन करके जरा मुंडा ले आई मैनू किसी ने कहा शेर के मुंह च पा दो फिर होगा। मैं कहा यह तो हो जाएगा, फिर मैं ना ना होया। फिर किसी ने मैं क्या पूरी मझ का दुध पियो, ओ पीता मझ नू कट्टा हो गया, फिर ना अंदर जाके अपनी नूह नू मिलो, जाओ शाबाश अंदर मेरे को प्रौने आने वाले। ए मोटा ओ नहीं जरा तेनू पुट के ले आया, पुट के ले आया मैं बंदा हूं ते गन्ना मां, ये मेरा सेक्रेटरी हो गया, जाओ अंदर। ओ नौकरा दस मां लेके आ, नौकरा अंदर चलो। इथे आके मझ नहीं रखी, इथे शहर इथे मझ नहीं रख दे दी, एडा कमजोर हो गए है तू। की होया मैनू चढ़ गुस्सा गया ओ लड़ाई हुई सत्ता पिंडा ने देखी। चलो अंदर जाके सुनोगे। अब्बा जी पिंड पति आ गए, पति आ गई है या जनरेटर चलन नहीं आ रहा है? ओहो ताडा भी दिमाग ही उसको हो गए, पता नहीं क्यों तो कहने ना मरा देखो गल बड़ी मसा भैया की ए तले पुजदा बैठ के चेक कर ले विच बम भी ना होवे। ਉਹ ਵੀ ਆ ਗਏ ਜੀ, ਆ ਗਏ ਨੇ ਸੀਮਾ ਹੋਣੀ। ਉਹ ਲਾਂਦੀਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਦੱਸ ਤੈਨੂੰ ਅੱਬੇ ਦੀ ਪਈ ਏ ਸੀਮਾ ਹੋ ਹਟਾਟ। ਆ ਗਏ ਨੇ ਸੀਮਾ ਨੂੰ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਨਾ ਸ਼ਰਾਫਤ ਵੀ ਹੈ, ਸ਼ਰਾਫਤ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਵੀ, ਸ਼ਰਾਫਤ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨੀ, ਸ਼ਰਾਫਤ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਕਰਨੀ। ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿਸ ਕਿਸਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋ? ਸ਼ਰਾਫਤ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੁਲਕ ਹਾਲਾਤ ਖਰਾਬ ਨੇ, ਕਾਰੋਬਾਰ ਤਬਾਹ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਹ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ। ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ, ਤੇ ਸ਼ਰਾਫਤ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਰਾ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਹੋਣ, ਤੁਸੀਂ ਸੀਮਾ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਇਸ਼ਕ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਉਹ ਕਿਵੇਂ? ਉਹਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਖੂਬਸੂਰਤ ਲੱਗਦੀ ਹੋ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। ਸ਼ਾਬਾਸ਼, ਇਹ ਗੰਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕਰਦੀ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਲੋਰੀ ਸੁਣਾ ਦੇਣਾ। ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਹਾਂਗਾ ਫਿਰ ਮੈਂ? ਮਲ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਖਰਪਤੀ ਬਣਨ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਪੌੜੀ ਏ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕਹਾਂਗਾ? ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਯਾਰ। ਹਾਂ ਤੋ ਮਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਜੀ ਬੋਲਣ ਦੇ ਹੋ, ਕਿਵੇਂ ਕਹਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦਾ ਹਾਂ, ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਅੱਛੀ ਲੱਗਦੀ ਹੋ। ਹਾਂ ਹਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਪ੍ਰੈਸ ਕਟ ਕਰਾ ਦੇ, ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਜਾਣਾ ਮਾਨ। ਓਹੋ ਚਲੋ ਮਰ ਸਾਹਿਬ ਸਮਝੋਗੇ, ਇਹ ਸੀਮਾ ਮੈਂ ਜੀ। ਸ਼ਾਬਾਸ਼, ਮੇਰੀ ਏਡੀ ਵੀ ਬੇਲੜੀ ਜ਼ਬਾਨ ਹੀ ਆਈ। ਲਾਂਦੀ ਆ ਵਿਆਹ ਹਲੇ ਹੋਇਆ ਨਹੀਂ, ਸੀਮਾ ਦਾ ਚੁੱਲ੍ਹਾ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਪਾੜ ਗਏ ਆ। ਉਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਹੈ, ਸੀਮਾ ਨੂੰ ਕਹਾਂ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਯਾਰ, ਤੂੰ ਸੀਮਾ ਤੇ ਕੋ ਧਿਆਨ ਨਾ ਬਾੜ। ਅੱਛਾ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਸੀਮਾ ਮੈਂ ਤੁਮਸੇ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਤਾ ਹੂੰ, ਇਹ ਪ੍ਰੈਸ ਕਟ ਕਰ ਲੈਣਾ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਸੇ, ਤੂੰ ਸਮਝਣਾ ਕਿ ਸੀਮਾ ਬੈਠੀ ਹੈ। ਖੜਾ ਤੂੰ ਸਮਝ, ਸੀਮਾ ਬੈਠੀ ਹੈ ਬਸ। ਖੜਾ ਖੜਾ, ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ? ਮੈਂ ਤੁਮਸੇ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਤਾ ਹੂੰ। ਖੜਾ ਸੀਮਾ, ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ? ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਜਾਣ ਦੇਣੀ, ਉੱਠ ਬੋਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣ।
मोहब्बत करता हूं मेरे को सेक नहीं बर्दाश्त होने दे तू तो मोहब्बत में पा ली चलो तुम कहो सीमा हाँ? तुम मेरी ख्वाबों में आती हो ठीक है सीमा क्या बात है तुम मेरी ख्वाबों में आती हो फिर मैं चीका मार के उठ पी ना मैं फिर अब फिर तो मैं दसी है नहीं तू ख्वाबों नहीं कर पीते आपने कभी मुंह धोया है सीमा बड़ा है सीमा आपको ये घर ढूंढने में ये कोठी ढूंढने में कोई तकलीफ तो नहीं हुई नहीं कोई खास परेशानी नहीं हुई हाँ। मगर कोठी आप लोगों ने बहुत खूबसूरत बनाई है भाई ये फोटो मैंने बनाई है मैं लानत भेजती हूँ तस्वीर बनाने वाले पर तानु सर थोड़ी देर बाहर खड़ोना पिया ओ मलक साहब न्यूयॉर्क कॉल मिलाने पे सी यही मसला है किसी और मुल्क से पाकिस्तान कॉल मिलानी हो हाँ। तो यूं मिल जाती है बिल्कुल और पाकिस्तान से किसी और में बात करनी हो तो हो। आपने कभी खुशबू वाली चिंगम खाई है मैं लानत भेजती हूँ चिंगम पर तुसी कभी मकई की रोटी उत्ते शामी लाके खादा मेरा ऐसे तजर्बाती खाने लड़कपन में खाया करते थे जब लौंडे हुआ करते थे जवानी में अब तो मैदा खराब रहता है प्यार करते हैं दरअसल मरक भैया हम आपसे बिजनेस करना चाहते हैं हमने घर से निकलते ही सोच लिया था क्या आपने मरी की सैर करते हुए बर्फ पर से तिल की है कभी मैं लानत भेजती हूँ तिलकने पर तुसी कभी कब्रिस्तान च जाके जुआ खेड़े हम एक नस्तालीन किस्म के घराने से ताल्लुक रखते हैं जी जी। ऐसे फजूल शौक हम नहीं पालते अच्छा हमारे शौक रईसों नवाबों जैसे हैं मलक मियां हुआ यूं कि जब हम घर से चले तो हमने सोचा कि जैसे पहुंचेंगे मलक मियां को ये बताएंगे कि हर मोड़ पे डर जाते हो आप डरा जाते हो तुम मैं तो आपके साथ हूँ आपने कभी आसमानी पंगूड़े पे बैठ के चीके मारे मैं लानत भेजती हूँ आसमानी पंगूड़े पे बैठ के चीके मारने वाले का तुसी कभी खोते को जलता खाता होटल पर कभी पल्ले और रोटी खाधी है
सच कहा था किसी ने, तुम बकवास करने वाली मशीन हो। तारीफ की जाए कब है? हाँ जी मैं तो बड़ी इज्जत करता हूँ बुजुर्गों की,
मैं तो ऐसा आदमी हूँ जनाब, आप तो घर लानत भेज देती हैं। मैं बुजुर्गों की बड़ी इज्जत करता हूँ जी। आपका इसके अलावा और क्या बिजनेस है? एक तो ये लानते लूनते बेचती है नहीं, इसके अलावा भी कोई माल छुटाया हुआ? बहुत कर लिया बिजनेस मर्ग मिया, अब बकिया जिंदगी सुकून से गुजारना चाहते हैं। हला बोरे थे पै गया। मैं तकरीबन तमाम फराइज से सुबकदोश हो चुका हूँ जी जी। बस एक बेटी का फर्ज सर पे है, इंशाल्लाह इससे भी जल्द फारिग हो जाऊंगा जी जी। मेरी कुछ लैंड जमीन जब शहरी हो चुकी है, मैं उस पर एक ऐसी बस्ती कायम करना चाहता हूँ जिस पर ऐसे बूढ़े और बुजुर्गों को इसे तो एहतराम से रखा जाए। मतलब एक अदारा बना रहे हो जिसे बाबे इकट्ठे करके खंग का टूर्नामेंट कराया? उनके कहने का मतलब है केयर सेंटर। अच्छा अच्छा अच्छा, केड़ा सेंटर जी? जी बुजुर्गों के लिए केयर सेंटर। अच्छा अच्छा, सेंटर सेंटर। वही तो इस इदारे के चेयरमैन आप होंगे? बिल्कुल नहीं जी, चलना है इदारा। मैं भी बूढ़ा हो गया हूँ, आपकी मामलत के लिए मेरी बेटी सीमा आपके साथ होगी। लो जी फिर इदारा बड़ा चलना जी, ये ना लानत ना ना पाई इदारे थे तो बड़ा चलना जी। आपका फोन है? मेरा फोन यहाँ कैसे आ सकता है? हमारा फोन यहाँ कैसे आ सकता है? किसी को पता नहीं आया हुआ है? देखो तो सही हो रहे, पीछे पीछे आ गया। चलो यही फोन ले, यही बात कर लेते हैं। यही फोन ले रहा, तार जरा छोटी है, तार छोटी। आप तो चुप करो, यही रख लिया है? नहीं जी, हमारी कुछ आदत ही ऐसी है। लो जी मेरे ना बड़ी आदत मिलती है, मैं भी बड़ा खामोश रहता हूँ। हाँ, क्यों नहीं, जब से हम आए आपको हम खामोश ही देख रहे हैं जी। असल में मेरे कोई अच्छी पार्टी आ जाए तो बात तो करनी पड़ती है। जी जी जी, ये आपके वाले साहब आपकी छाती की बात कर रहे थे। जी हाँ जी। आपको कैसा खाना पसंद है? यानी आइडियल? हाँ ये है। थोड़ा सी दर्द है? ये तो ही लेला लेना है। सीधा दादियों क्यों जब आपसे थोड़ा सा लंबा? लाए दा मत बले, अड्डी वाले बूट ना कसर निकल सकती। आपसे थोड़ा सा हेल्दी। हला हला और चेहरा थोड़ा सा छोटा। ये नहीं ये हो। अच्छा सच्चा नेक खरा और मुखलिस बंदा मुझे चाहिए। ये जो देख रही हूँ भी मेरे इसमें है। मैं असल में आपको बताना चाहता था जी कि मैं आप, मुझे पता चला था आप मौसीकी से बड़ा प्यार करती हैं। हाँ, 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 हाँ। मैं आपको बताना चाहता था मैं बड़ी अच्छी हीर गाता हूँ जी। अच्छा। पिंड में मुकाबला होता था, सारे कप मैं ही खड़ता था। अच्छा, अच्छा। वो तो बाबे चाह पी उन्होंने कप भी लाई जाता होता। मैंने आपको बताना है दिल का कमरा खाली है। इस कमरे च सीमेंट दिया बोरियां रखा ते बाहर रेत लवाला। ओ यार दिल तुहाडे तंग ने, जगह बड़ी है। ओ कोठी असी बनाई है ते रंग भी असी करांगे जनाब, सोने सोने रंग करांगे बेडरूम च ते फिके फिके करांगे बाथरूम च। ओ तू मेरे उहदे नाल गल करा, हां मेरा नंबर दे उहनूं। मैं कहा जी तुहाडे कोल पेंसिल है? मैं लानत भेजती हूँ कैंसिल मांगने वाले पर। लाजी जिंदगी में पहली दफा मुझे लानत अच्छी लगी है। मैं आपको बता रहा था दिल का कमरा खाली है। मुझे माफ कर दें, ये औरत पागल है जी। आप मुझे ये बताएं कि ये है कौन? ये मेरी भूखी लगती है जनाब। चोरी परांठे वेचने वाले उस्ताद, उस्ताद मेरा शगीर्द किथे मर गई? और शगीर्द अस्सलाम वालेकुम।
رل کے گزاراں گے رات رل کے گزارا گیرا آج نہیں ہو کاکا یہ جا تیرا رنگ پہلے تین چار دن سوچنا پینا یہ تو ایٹا منحوس بچہ ہے جدو پیدا ہویا فرشتیاں کیس کرتا او کادا انہوں نے کہا جے ہو جے بچے جملے نے تے ماواں دے پیراں تھلے جنت کھولو جیویں پیا جیویں ایڈا منوس آدمی ہے جدو ایدا ویاہ ہویا نا لوکاں پہلا ایدی بڈی نو پریکٹس کرائی او کادی انہوں ادھی راتی کلی نو قبرستان پہ چھڑنا جس دن منگنی ہوئی انہوں اسے دن ہی کالے رنگ دا کتا لے دیتا او کیوں تاکہ کالے رنگ چ مکس ہو جائے یہ استاد ہیں ہمارے جناب تانو کی پتا ہے استاد اے شگیرد نے میری بڑی بیستی کرائی ہو سائیکل تے بہ کے پٹرول پمپ تے جا کے کہندا جی انہوں فل کر دیو اینے بھی میرے اے بڑا مظلوم بچہ ہے اچھا ایدی والدہ نو سعودی عرب سزائے موت ہو گئی او بس او کس طرح او تے حج کرن گئی اوتھے لوکی شیطان نو پتھر مارن دے او جا کے کھرو کہندی ہے کوئی پتھر سے نہ مارے میرے دیوانے کو او مرا استاداں دی تیرے لوے مولا ہے ہی نام مراد بچا اپنے پیو دے جنازے تے مار کھا لئی پیو دی میت تے پیر رکھ کے نقلی پستول پا کے فوٹو لوان دیا سی ادھر کدھر ادھر کدھر جانا ہے ریلوے کواٹرا چ مچھر مارن والا او مرے استاداں دی بال چھڑ دے اس گل وچ کیوں او جان او پچھیا اسی استاد لوگ ایبٹ آباد گرانے نا ساڈا تعلق ایبٹ آباد تو کیڑا گرانا کیڑی موسیقی آئی ہاں ایبٹ آباد تو جڑا اونے ٹراکی اونے او تو کیڑی موسیقی آئی جڑا ہونے دس دینے اسی استاد لوگ وے تون سی مچھر پھڑا نہ لیا یہ گانا ہی اوہ گانا ہی اوہ چڑے لانو پوشن پڑا ہونا لیا یہ گانا ہی اوہ نالی ہیں جو پیسے لبنا لیا یہ گانا ہی اوہ گانا ہی رکنر شرط لاکے جمعنا لیا گانا ہی یہ ساری اطلاعات میں غلط ملی ہیں ساری اطلاعات ہمیں غلط ملی ہیں ساڑے کے در محمد رانا کھلوتا ہے نا جی میں پیار آپ مرے ایک گانا ہی پتر ہے بے تو ناسی مزاق کیتا ہے چبلے کے لیے سوتے چرسا دے ہائے
बहुता प्यार ना करी नहीं ते भूल जावेगा, बहुता प्यार ना करी नहीं ते भूल जावेगा। सारे पैसे भुखे मर गए सलाब चो लाशा कटने वाले हो। मेरा नाम एडी मलक जनाब। मलक सच्ची रो पे तुसी बड़ा रो पॉइंट इनकम टैक्स दे महकमे तो आए कौन हो तुसी? असी उस्ताद लोग एबटाबाद घराने दा साडा ताल्लुक। हला हला तेरा साहब ता सो पुत्र असी कौन आ? कौन हो तुसी? ओ मलक साहब ए वे मरासी। हला ते मैं भी मरासी हां। मेरी मज तुई लै गया नसा ते उत्ते हुण चोंदा होवेगा। मजा नंगर मैं छड़ के आया पिंड तू गाने च मार दिते ने नाली चक आंदर कोई ना होगा। लान दियो गाना सिखाओ तुम तो एक दूजे के वाकया सुना लग पाए। परचा देना तेन लवे मौला जूठिया प्लेटा च रोटी खान की तेन कॉमन सेंस नहीं है उस्ताद चवले जाइए मलक आदमी है मलक सरमायादार बेवकूफ जिहा बंदा हो क्यों जी मलक साहब मेरा मतलब है चवल लोग होंगे ने चवल लोग इन्होंने की पता सुरीले गाना क्यों जी मलक साहब मतलब का गाना जरा समझ चा ला पुत्र खंड पावेगी
तेनू की हो गया ए केड़े गाने सिखाने होटा उते जंदले ला लै कल नू तू कहेगा नासा अंगे कुंडी ला लै अखां अंगे चिखां ला लै तेरी मतवाज ऐ चवल नामरा चवल कटिया खानदान दा जनाबे वाली चवल मरे होया की हर थां ते इन्हें मेरी बिस्ती कराई हर थां ते आ चमन आइसक्रीम वाले माल रोड ते उन्हां कल जुतियां मारियां आर्डर दे के दौड़ जांदा पर जेठा पीड़ा है ते दौड़दा बड़ी तेज अपने प्यो दे जनाजे ते मार खा ली मलिक साहब प्यो दी मैयत कोल पई है जाने कि गैरत आई उठ के कहने भी जिन्हें जो लेना है दस दियो अच्छा वो सारे मजमे ने हथ खड़े करते किसी ने कहा 30,000 लेना किसी ने कहा 40,000 लेना वो 5-4 लाख रुपया बन गया एक घबरा गया कहता भी दे मैं देना पारे उठ के कहेगा तो फिर देंगा कमोड लगा सी मैं इथे बह जा कहिंदा इथे बहना मैं क्या कहिंदे इहदे ते मैं अंब ठंडे करके खांदा रहा
ब्यूटीफुल वंडरफुल हाउसफुल। किन राहों से आए हो तुम, किन राहों से? उन राहों की तारीफ करूं या तुम्हारी तारीफ करूं? चांद जब रात से घबराता है तो मेरे आंगन में उतर आता है। शहर की बात मत करो, आदमी तो शहद से मर जाता है। दौड़ते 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 तारीफ उस खुदा की जिसने मुझे बनाया। मैं तो तजर्बे वाली मिली उसे लाने बनाया। तू जहां जहां चलेगा मेरा साया साथ होगा। मुझे बदल दे। क्यों बुलाया मुझे? क्या मुड़ खेलना थे? क्या तुम्हें इलम नहीं क्यों बुलाया तुम्हें? I don't know. क्या पहले किसी को लूटा नहीं हम दोनों ने? यहाँ एक मलक है, उसको लूटना है। मलक? हाँ। कौन मलक? घबराने वाली बात नहीं है, पेंडू है। पेंडू? अच्छा, पेंडू तो तेनू देखेगा खुड़ के जा पाएगा। पेंडू तो बेचारे छे छे मील सैकल बह के खुसरे ने मेरे निकला। मैं क्या करना है? 50 लाख की पॉलिसी लेनी है। 50 लाख की पॉलिसी? हाँ, मगर मैं तो इंश्योरेंस कंपनी में नहीं हूँ। तो एजेंट बन जाओ ना, तुम्हारे लिए कौन सी नई बात है, नया रूप धारना, एजेंट बन जाओ। 50 लाख की बात है? 50 लाख, 50 लाख। वेरी गुड, 50 लाख रुपए मिल जाएंगे, कितना मजा आएगा। कितना मजा आएगा माना, 50 लाख मिलेगा। आप मंगावांगे नाल कच्ची लस्सी बनावांगे। पंजाह लाख मिलेगा मानव, रोज 3 रुपए घंटे से मोटरसाइकिल किराए से लावा मैं। कैसी बात कर रहे हो तुम? 5-6 रंग के डोरा लगाऊंगा, 50 लाख। ओह ठीक है, मुझे मंजूर है, तुम जैसे कहोगे मैं वैसे ही करूंगी। Nice. जब तक तुम चाहोगे हाँ। मलिक को बेवकूफ बनाने में मैं तुम्हारा साथ देती रहूंगी। वेरी गुड, इसका मतलब तुम मुझे साथ दोगी? हाँ। वादा? पक्का वादा। पक्का वादा। डन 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 कवर का ऑर्डर दे यार। ओ मारता ही मलक मलक नहीं मारता, मारता ही मलक। आप ये दुबई सड़कों के ठेके ठोके लेते हैं? जी हाँ। मैं सुन के जाऊँ ठेकों तो अलावा होर भी बड़े काम करते ने। कर सकते ने जी, कर सकते। माशाल्लाह जिड्डी सोहनी ते तगड़ी है, जिहड़ा मर्जी काम करे। ये ते दही ला लवे ते 40 कूंडे रोज कटे मार। आप ये ठेकों के अलावा और क्या होता है काम आपका? जी मैं मॉडलिंग भी करती हूँ। हाला, अच्छा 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 अच्छा, ये मॉडलिंग क्या होती है? बिस्मिल्लाह, अल्लाह रहमत करे जी, अल्लाह रहमत करे। वाह वाह वाह, आहा, ओ हाय हाय, बहुत पैसे पूरे करते हैं। मानना मलक ते 12 महीने वाली टिकट लैके ये सीन लेंदा रहा। आहा, ये मॉडलिंग है ये सारी? और दुपट्टे सिखाउण नहीं है? आपने कभी
चक्कर चार छटे नहीं आए। ये सारी मॉडलिंग है। हाँ जी, ये वैसे होती क्या है? ये तो बंदा मरने वाला हो जाता है। मशहूरियां दी फिल्म आप हला हला मशहूरियां मिशनाल नहीं देखा? किथे ओ जदों पांच चार कुकड़ खा के कहंदी है लाहौर परोस्त। हला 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 ए जो कुकड़ा वाले है ये। वाह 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 ने जी सोने ये केड़ी केड़ी मरी मशहूरी जान के इन्हां ही आना मशहूरियां जोर तैनू पा के मशहूरी साल लेना पड़ी। हां तू मरी सा मशहूरियां आप कहां कर चुकी है? जी मलिक साहब, ये मॉडलिंग के सिलसिले में मैं कुछ दिनों पहले फ्रांस गई थी। फ्रांस? फ्रांस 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 तो मलिक साहब इतना जाते ने इतना जाते फ्रांस ये तो फ्रांस वालों आगे नहीं जाते ने। अच्छा हां फिर स्कूटी वाले फड़ के लाते ने आ फ्रांस। हां दसो किना फ्रांस जाते सर? हां बड़ा बड़ा फ्रांस के मैं जब अपना टांगा घोड़ा होता ही सवेरे रोज फ्रांस रोज ਪਿੰਡਾਂ ਚ ਲੈਟਰੀਨਾਂ ਤੇ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹਨ ਸਵੇਰੇ ਸਵੇਰੇ ਫਰਾਂਸ ਹੀ ਜਾਈਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਮੈਂ ਫਰਾਂਸ ਬੈਠੀ ਆਉਣਾ ਇਹਨੇ ਪਰਾਂ ਇਟਲੀ ਬੈਠੀਆਂ ਹੋਣਾ ਪਰਾਂ ਸਪੇਨ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਜਨਾਨੀਆਂ ਬੈਠੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ ਮੈਂ ਨਾ ਸਾਰਾ ਯੂਰਪ ਭਰਿਆ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਮੈਂ ਹੁਣ ਤੇ ਬਾਹਰ ਸ਼ਹਿਰ आप कितनी देर के लिए फ्रांस गई थी? जी मैं गई तो एक दो दिन के लिए थी, मगर वहाँ जाते ही मलका से दोस्ती हो गई। मलका नाल दोस्ती? मैनू मार छड़िया कदी मुर्ग छोले कदी मुर्ग लीम बड़ी खिदमत की मानना ओदा पीठ पीछे आया बड़ा चंगा बंदा लारी अड्डे तक छड़न आया मेरे। मस्कीन अस्तानियों मकान भी बनवा मैनूं गालां कड्डो गालां कड्डो कोई नहीं कहो
मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। कह दो कह दिया। देखिए ये ठीक नहीं, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ इन्हें क्या मान कमले जी ये मरवाएगा मैं कितने की ग्राउंड दे मैं सिकवाल। हाँ तुम बहुत खूबसूरत हो। हाँ जी कह दिया। तुम बहुत खूबसूरत हो। क्या तुम बहुत खूबसूरत हो जी। हाँ जी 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 हाँ जी जाए ओके। और कहो तुम मेरे ख्वाबों में आती हो। ए हाँ कल वो अकल कार एडे बंजे थे मैं सौंदा ही नहीं की कर कल को रात ही मेरे दी कार मां को मां को जा कहां भी क्या लो क्या लो। तुम मेरे ख्वाबों में आती हो। नहीं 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 क्या जो मैं कह रहा क्या जो खाबा चुप चेहरा की कसम। हाँ कौन सुना तुम मेरी खाबों में आ ये क्या पता मैंने तो अच्छे मिलकी होती है खुद ही आ जाती हो खुश हो जू खुश हो कहो। हाँ तुम्हारी तस्वीर मेरे दिल में है। तुम्हारी तस्वीर मेरे दिल में है। कहाँ से मिली। हाँ लचोरी को आती हूँ मैं चमड़े हो गल करके देखो वो चुप कर के कहो। अखबार चो मिली अखबार चो अखबार चो जी अखबार चो मैं कि दोनों रोटियां लैन के आऊ जी उसने रोटियां लपेट के नी मैंने कार आके खोली उठे इनकी रोटी थले इधर मुंह तुआडा मैं हैरान हो गया मैंने कहा देखो रोटी पक भी गई है तो नीचे पेड़ा उसी तरह पड़ा है। हाँ तो आप तारीफ की बात कर रहे थे अभी कुछ देर पहले ये जमशेद साहब भी मेरी बहुत तारीफ कर रहे थे। जमशेद कौन। ये आपके हमसाए। वो दवा करो चमल गया मंगाओ की कड़ी गल है धोना चिटा भी निकला खंड पा के सारा मुखाउंदा। मगर वो मेरे साथ तो बहुत फ्रेंडली है और उन्होंने तो मेरे से 35 लाख रुपए की पॉलिसी भी ले रखी है। 35 लाख वो छोटी मोटी पॉलिसी साढ़े मलिक साहब भी ले लेंगे। ना ते मगर फायदा की है। हजारों फायदे मलिक साहब मैं दसूंगा बड़े फायदे। मलिक साहब हमारे मुल्क में जितना बड़ा आदमी और उसके पास जितनी बड़ी पॉलिसी हो उसे उतना ही बड़ा समझा जाता है। अच्छा जी जी तो कितने लाख की लगी उन्होंने पॉलिसी। 35 लाख की। यही 17 की ले लेंगे। एडी केडी गल है हौसला दे लगे। ते पहले कितने पैसे देने नहीं। पहला प्रीमियम सिर्फ 2 लाख रुपए। 2 लाख मांगण लई 2 लाख दो लाख की समझदे मलिक साहब। अकल कर कोई मैं मजदूरियां कर कर मर गए हैं 2 लाख रुपए मलिक साहब 2 लाख तक 2 लाख नहीं तो मलिक साहब ना सवेरे सवेरे लोगों को मुसवाका लग दे। लाड़ तेरे ते 2 लाख दी मुसवाका लोग दंदा दे छतीरियां फेर दे। 2 लाख तेरे की बादशाह अकल वाली गल 2 लाख वेरी गुड। हाँ जी। हाँ तो मलिक साहब जी जी आपके डॉक्यूमेंट्स तैयार करने के लिए आपके आईडी कार्ड की जरूरत है। वो आंधी आई जी दी जरूरत है। शनाख्ती कार्ड। शनाख्ती कार्ड तो मलिक साहब तीन तीन ने तीन बनाए ने बड़े एक तो उम्र लिखाई है 65 साल एक तो लिखाई है उम्र 36 साल यार हूं बनाया ना वो तो लिखाई है 19 साल होना ही सही बने पहले तो गलती बनते रहे हूं सही बने उम्र भी 19 साल लिखाई है मुंह भी छोटा कराया। तो आप मुझे दफ्तर का पता बताएं मैं कार्ड लेके पहले दफ्तर को छोड़े ना प्लीज वारिस का नाम बताइए। जो मैं ना हो नहीं हो तेरा वारसी। नहीं आप समझे नहीं भाई मेरा मतलब है कि खुदा ना खासा आपके बाद ओया नु बिना कुमार ना जी हमारा इना तो बाद मेरा लिखो। आप मेरी बात नहीं समझ रहे। मेरा मतलब है कि आपके बच्चे बच्चे तो मेरा लिखो ना बच्चे मेरा लिखो। वो मेरे बच्चे पूछन दे ये तो चौदे बच्चे लिखवाऊंगे ਇਹ ਚੌਂਕੀ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਚੌਂਕ ਛੋਟਾ ਕਾਲਾ ਬਾਂਦਰ ਉਹਨੂੰ ਚੌਂਕ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ। ਮੈਂ ਬੱਚੋਂ ਦਾ ਤੋਂ ਬੰਦੋਬਸਤ ਹੋ ਰਹਾ ਹੈ। ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬ ਬੱਚੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਦੂਸਰਾ ਵਿਆਹ ਕਰੋਗੇ ਨਾ ਦੂਸਰਾ ਵਿਆਹ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਇੰਤਖਾਬ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਆਪਕਾ ਕੰਮ ਹੈ। ਹਲੋ ਜੀ ਚਲੋ ਮੇਰੇ ਇਹ ਤਾਂ ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਹੋਰ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੁਣ ਜੀ ਆਪਕਾ ਆਈਡੀ ਕਾਰਡ ਉਹ ਮੈਂ ਹੁਣ ਫੋਟੋਕਾਪੀ ਕਰਾ ਕੇ ਲਾਵਾਂ ਯਾਰਾ ਦੇਰ ਨਾ ਲਾਵੀ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆ ਦੂਰੋਂ ਕਰਾ ਕੇ ਲਿਆ ਦੂਰੋਂ ਕਿੱਥੋਂ ਸਿਆਲਕੋਟ ਕਰਾ ਲਿਆ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਸਿਆਲਕੋਟ ਭੇਜ ਦੇ ਤੇ ਆਪ ਪਿਸ਼ੌਰ ਟੁਰ ਜਾ ਉਥੋਂ ਸੰਗੇ ਮਰਮਰ ਦਾ ਟਰੱਕ ਲਿਆ
ਉਹ ਪੈਨੋਰਾਮਾ ਵਾਲੇ ਲੈਦਰ ਕਲੱਬ ਵਾਲੇ ਚੌਰੀ ਖਾਬਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਕੋਠੀ ਦੇ ਕੌਲੇ ਨੀ ਬਣਾਉਣੇ ਹੋਏ, ਕੌਲੇ ਬਣਾਵਾਂਗੇ ਜ਼ਰਾ ਤਗੜੇ, ਗੋਲ ਰੱਖ ਕੇ ਥੱਲੋਂ ਲਾਲ ਤੇ ਬਾਰਡਰ ਕਾਲੇ, ਟਾਪ ਲਾਲ ਫੁੱਲਾਂ ਦਾ ਕਰ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਤੇ ਪੈਨਸਲ ਵੀ ਹੈ ਜੀ ਜੀ, ਇੱਥੇ ਲਿਖੋ 94-12-118 ਜੀ, ਇਹ 3-6 ਮੈਂ ਇਕੱਲਾ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਜੀ। जो देखता है वो ही मांगता है। लो जी मेरा दिल जो मेरे को बड़ा ही चबड़ गया बच्चा जी, हर शे मंगी जाता मान। मैं क्या जी एक गल मैनू सही सही दसना, मेरा हाथ ताडे सिर ते ही, पूछिए झूठ ना बोलना। आपने इससे पहले कभी शादी की है? वालदेन की मर्जी से या अपनी मर्जी से, या अगवा हो गए हो, या कोई गुर्बत की वजह तो, को बिजली का बिल ही याद आ गया हो कि अमीर आदमी ने बिल तारन का झांसा दे के शादी कर ली हो, कोई ऐसी बात जी नहीं। आ हाथ थले निकल के क्या मैं नहीं मानना, मैं टकराव मारा मैं नहीं मतलब दरखास्त दी जा सकती। कैसी दरखास्त? सुई गैस लगवानी वो चादी दी होर का दी। देखे मलिक साहब, शराब तो वही जीत सकता है जो खुद को हारना जानता हो। आपको खामद कैसा पसंद है? जी मैं तो चाहती हूँ मेरे होने वाले शौहर लंबे चौड़े हो, हेलो हैंडसम खूबसूरत हो, अच्छा सजाद अली की तरह गाते हो। मैं बहुत अच्छी हीर गाता हूँ हाँ जी, और गोविंदे की तरह नाचते हो। डांस तो मुझे है, बड़ा डांस करता हूँ। देखिए मलिक साहब हाँ जी, अभी आप गांव से आए हैं हाँ जी, ये सब कुछ सीखने के लिए आपको कुछ टाइम चाहिए। मैं इंशाल्लाह सीख लूंगा आप ही करें, अल्लाह आपकी जिंदगी करे बाबा। ओके ओके, खुदा जाते जाते एक दफा जरा पीछे मुड़ के जरूर देख लो। जंग लगी ये बार्डर ते पहुंचो, मैनू की पता एडी बमबारी हो गई। चलो हमने नहीं फोन कराना, चलो जी खानदान को बंदा पागल हो बाहर कट गई, जेन तलाक हो गई पूरे खानदान की नक कटी कर। जाओ पिंड जाके खानदान की नक हाथ रख लो। तू पंचायत नहीं बना, बुजुर्गों का काम नहीं, जाओ मैं नहीं जा रहा, मैं कल्ला जा रहा हूं, तैनू मैं दस देवा। आखिर मलक कदों काबू आएगा? मैं संगत पेंडू मलक। ओ ओ आ गई तुम, ये लो आशी। हाँ जेदान के सारे पेपर मैंने तैयार करवा लिए। वेरी गुड, बस मलक के साइन करवा लो। उसमें साइन करवाना तो मेरे बाएं हाथ का काम है। और हाँ एक बात याद रखना, क्या ये पेपर जब मलक को दोगे तुमने ये कहना ये इंश्योरेंस के पेपर है। यही बताया हुआ है, उसको बताया कि बीमा कराया 60 लाख का। वेरी गुड, मैं तो साइन करवा लूंगा इस पे, लेकिन तुम्हें भी अपना वादा याद है या नहीं? कौन सा वादा? तुमने कहा था ये आखिरी वारदात है, इसके बाद हम शादी कर लेंगे। क्या क्या बैरी हो गई हो तुम? क्या सुनने में शक्ति नहीं रही तुमने? क्या मंदिर के पीछे जाना छोड़ दिया तुमने? क्या हो गया तुम्हें पारो, क्या हो गया? कैसी बातें कर रहे हो तुम? तुमने कहा था हम शादी कर लेंगे इस वारदात के बाद। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया? मैं तुमसे शादी करूंगी? क्यों मैंने थोड़े नहीं रहे? कभी आईने में अपनी शक्ल देखी है गौर से? शहनाज क्या देख रहे हो मेरी तरफ? शहनाज आईने में अपनी शक्ल देखना, तुमसे खूबसूरत मेरी जूती है। शहनाज शहनाज ये क्या कह रहे हो? ये सुनने से पहले तूफान क्यों ना आया, आंधी क्यों ना आई, बारिश क्यों ना पड़ी, कोठे में बिस्तर क्यों ना पिट गए? क्या कह रही है तुम चनाज, क्या कह रही हो? कह रही हूं मैं। भूल रही है तुम अपने आप को, साथ साथ मुझे भी। तुम्हें याद ही कब रखा था मैंने? मुझे तो याद नहीं रखा तुमने, लेकिन अपना माजी तो कम से कम याद रखो। यतीम खाने से उठा के लाया तुम्हें मैं, खाली फीडर हाथ में पकड़ कर आई थी, खाली फीडर।
मैंने उसमें 2.5 रुपए का दूध दिलवाया मैंने। सारे एहसान भूल गए एहसान फरामोश, वो कहां स्टाम्प फरोश? क्या तुम्हें कुछ भी याद नहीं रहा? नहीं याद करो वो तूफानी रात, वो अंधेरी रात जब लाइट चली गई थी। लाइट गई थी ना तो मैं मोमबत्तियां ढूंढ के लाया तुम्हारे लिए, मैं इतने इतने पानी में। सारे एहसान भूल गई तुम? क्या हो गया तुम्हें? तुम्हें क्या हो गया? क्यों छोटी छोटी बातें कर रही हो तुम? तुमने कहा था शादी करेंगे हम। नहीं करूंगी मैं तुमसे शादी। क्यों? देखो आशिक प्लीज मेरी बात समझने की कोशिश करो। सुन रहा हूँ। मलक को बेवकूफ बनाना है ना, उसे साइन करवाने। साइन तो करवा लूंगा मैं। साइन उसके करवा के जेदार सारी अपने नाम लगवा लो, मैं तुमसे शादी कर लूंगी। बाकी हाँ फिर कहीं मुझे धोखा तो नहीं दे रहे? नहीं शादी करोगी मुझसे? हाँ। शादी शादी होगी। शादी जोड़ी देख के लोग गला करेंगे मुंह जोड़ जोड़ के। क्या कहेंगे? लो जी तू चुप ठहर जा, टांगे वाला ठहर जा, अखबार वाले का प्रोग्राम तू जाओ। शादी जोड़ी देख के लोग गला करेंगे। क्या कहेंगे? लो जी जो कुड़ी जानवर की है तो मुंडा भी लादा मिल जाएगी। साड़ी जोड़ी हिट हो जाएगी। कैसे? साड़ी जोड़ी तो रिवाज काला मुंडा ते गोरी कुड़ी फैशन हो जाएगा। हाँ तो तुम मुझसे शादी करोगी? सही कह रही हो। इसका मतलब तुम मेरी बीवी हो? तुम मेरी बीवी हो? तुम मेरी बीवी हो? तुम बाजी हो मेरी हो? और तेन क्या सी तैर कुड़ी इतने ना बैठे फिर ला के बैठा? कितने कुड़ी? आ कुड़ी कौन है? वो तो मुंडा है। मैं आप देखे आ कुड़ी है चौधरी लिया जे कौन है? सुनो फिर कौन है? कौन है? कौन है? बार कौन है? गल्ला सुना रोज पूछी लिया जे कौन है? सुनो फिर कौन है? एक बेवाए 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 हां एदा खामद एक पायलट सी, एदे दुखों जहाज बन गया। फिर एक दिन अपने अड्डे ते टेक के तबाह हो गया। तू मेरी अखा ते बची बची खोल दी। मैं नहीं खोली आप डिगी हुई। मैं इस बेवा नाल व्याह करांगा। मैं एदा सहारा बनांगा। मैं अपना बुढ़ापा इनू गिफ्ट करांगा। की नाम सी बिश्ती दा? अल्लाह रखा। मेरा नाम ये अल्लाह रखा है। ये अल्लाह रखा और कोई नहीं है? तू नहीं तुसी कल्ले आयो? मलक दी मां नू मरे वरे बीत गए ने। मैनू पता बेवकी दा दुख की हुंदा है। राता नहीं लंघ दियां। हाय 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 तारे गिनने पैंदे ने तारे, कदी वध जांदे ने कदी घट जांदे ने। हाय चन्न नू वेखना पैंदा, शेर पढ़ने पैंदे ने शेर, अजीबो गरीब शेर। गैन गमां दा इंजन तैयार होया, छू छू ना होवे ते की होवे। बैन मलंग ते निकले तुआ, अल्लाहू न होवे ते की होवे। बैन अंग्रेज ते करन काउंसल, वन टू न होवे ते की होवे। एदे नाल व्याह करा मौला, राजी रू न होवे ते की होवे। बड़े शेर सुना रहे बुजुर्गो,
ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਤੇ ਵੀ ਸ਼ੇਰ ਸੁਟੋ ਪੈਨ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਤੇ ਕਰਨ ਕਾਉਂਸਲ ਵਨ ਟੂ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਕੀ ਹੋਵੇ ਓਹੋ ਜਿਸ ਮਕਾਨ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜੰਮਿਆ ਉੱਥੇ ਥੂ ਥੂ ਨਾ ਹੋਵੇ ਮਾਫੀ ਚਾਹਨਾ ਤੇਰਾ ਹਿੱਸਾ ਇਹ ਹੋਈ ਸੀ ਰਾਤਾਂ ਨੀ ਲੰਘਦੀਆਂ VCR ਤੇ ਫਿਲਮਾਂ ਵੇਖਣੀਆਂ ਪੈਂਦੀਆਂ ਨੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਸੀਨ ਵੀ ਅਰੀ ਵੇਖਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹਏ ਕੌਣ ਗਾਉਣੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਗਾਉਣ ਹਏ ਪਲਕਾਂ ਦਾ ਚਿਮਟਾ ਵਜਾ ਕੇ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਪਾ ਕੇ ਮੈਂ ਲੁੱਟੀ ਗਈ ਮੈਨੂੰ ਚੁੱਲੇ ਕੋਲ ਬਿਠਾ ਕੇ ਤੇ ਫਿੱਕੀ ਚਾਹ ਪਿਆ ਕੇ ਆਪ ਸੁੱਤੀ ਰਹੀ ਤੌਬਾ ਕਰੋ ਇਹ ਕੀ ਨਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਜੀ ਰੇਸ਼ਮਾ ਰੇਸ਼ਮਾ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸੁਣਦੇ ਆਇਆ ਵੀ ਰੇਸ਼ਮਾ ਜਵਾਨ ਹੋ ਗਈ ਸਾਡੀ ਵਾਰੀ ਆਈ ਤੇ ਰੇਸ਼ਮਾ ਬੇਵਾ ਹੋ ਗਈ ਮੇਰੇ ਹੋਣੇ ਵਾਲੇ ਸ਼ੋਹਰ ਜ਼ਰਾ ਸੋਬਰ ਕਿਸਮ ਕਿਉਂ ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਕੱਲ ਕੇ ਜੋ ਲੜਕੇ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਲੜਕੀਓ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਭਾਗਤੇ ਹੈ ਮੈਥੋਂ ਤਾਂ ਭੱਜਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਮੈਂ ਕੀ ਭੱਜਣਾ ਮੈਂ ਤੀ ਮੁਰੱਬੇ ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਮੇ ਲਾਉਣੀ ਤੀ ਮੁਰੱਬੇ ਮੁਰੱਬੇ ਹਾਂਜੀ ਜ਼ਰਾ ਮੂੰਹ ਤਾਂ ਵਿਖਾਓ ਮੂੰਹ ਦਿਖਾਈ ਕਿਆ ਦੇਂਗੇ ਅੱਛਾ ਮੰਗਵਾਈ ਤਾਂ ਹੈ ਚਾਹ ਦੋ ਕੀ ਲੈ ਨਾ ਹੋਰ ਬਣਾ ਕੇ ਲਿਆ ਹੋਰ ਬਣਾ ਲਿਆ ਹੋਈ ਸਪੰਜਰ ਗੱਡੀ ਕਰ ਲਿਆ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਹੈ ਇਹ ਜਗ੍ਹਾ ਮੁਨਾਸਿਬ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿਸੇ ਬਾਗ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਕੇ ਬੈਠਦੇ ਹਾਂ ਕਿਸੇ ਬਾਗ ਵਿੱਚ ਜੇ ਬਾਗ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਵੇਖ ਲਿਆ ਤੇ ਕੀ ਆਖਾਂਗੇ ਇਹੀ ਕਹਿੰਗੇ ਬਾਪ ਬੇਟੀ ਬੈਠ ਕੇ ਬਾਤੇਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਇਹ ਕੀ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੇ ਨਾ ਔਰ ਠੀਕ ਹੈ ਮਰ ਸਾਹਿਬ ਯਾਦ ਹੈ ਉਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੁਹਾਡਾ ਛੋੜਾ ਇਹ ਕੰਮ ਸੀ ਜੀ ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਦਸਤਖਤ ਕਰਨੇ ਵਾਸਤੇ ਇੱਥੇ ਆਓ ਅੱਛਾ ਵੀ ਉਹ ਜ਼ੋਰ ਗੱਲ ਕਾ ਹੋਈ ਹਾਂਜੀ ਜੀ ਹੋਈ ਕੀ ਮੈਂ ਕਰਨੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸ ਉਹ ਹਲੇ ਤੱਕ ਡਾਂਸ ਸਿਖਾਉਣ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਆ ਉਹ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿਣ ਦਾ ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਦਵਾ ਹੋ ਲੈ ਗਿਆ ਸ਼ਨਾਜ ਮਿਰਾਜ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਤੂੰ ਤੇ ਬਹਰੇ ਕੀ ਕਰਦਾ ਦਸਤਖਤ ਕਰ ਦਿਓ ਕਰਦੇ ਨਾ ਮੈਂ ਬੰਦਾ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹਾ ਹਾਂ ਛੋੜਾ ਜੀ ਉਹ ਕਿਆ ਮੁਸੀਬਤ ਹੈ ਰਾਗੀ ਤੂੰ ਇਸ ਬਾਬੇ ਕੋ ਤੁਮਨੇ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਲਗਾ ਦਿਆ ਹੈ ਇਹ ਬਾਬਾ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਕੇ ਵਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਓ ਮਾਈ ਗੋਡ ਗਲਤੀ ਹੋ ਗਈ ਬਾ ਸੁਨੋ ਹਾਂ ਸਾਈਨ ਕਰਵਾ ਲਈ ਅਭੀ ਕਰਵਾਤਾ ਹੂੰ ਅਭੀ ਕਰਵਾਤਾ ਹੂੰ ਮੈਨੇ ਟਿਕਟਸ ਲੈਣੀ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਤੂੰ ਏਅਰਪੋਰਟ ਪਹੁੰਚੋ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੇਟ ਕਰੀ ਓਕੇ ਬਾਏ ਸੀਰਾ ਏਅਰਪੋਰਟ ਪਰ ਜਾਣਾ ਓਕੇ ਉੱਥੇ ਕਿਤੇ ਲਾਰੀ ਅੜੇ ਤੇ ਬੈਠ ਜਾਵੇਂ ਸ਼ਿਟ ਅਪ ਬੇਗੋ ਉੱਥੇ ਤਾਂ ਹੱਦ ਹੋ ਗਈ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਬਾਰੀ ਸਾਹ ਮੇਰੇ ਹੁਣ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਡਾਂਸ ਸਿਖਾਉਣਾ ਮੈਂ ਗਾਣਾ ਉਹਨੂੰ ਆਉਂਦਾ ਨਹੀਂ ਡਾਂਸ ਕਿੱਥੋਂ ਸਿੱਖਦਾ ਹੀ ਉਹਨੇ ਆਵੇ ਨਾ ਆਵੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਂ ਰੀਮਾ ਵਾਲੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਸਟੈਪ ਦੱਸਾਂਗੀ ਲਗੀ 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 ਪਰੇ ਮਾਰਸੂ ਬਸ ਇੰਨਾ ਮੈਨੂੰ ਆ ਗਿਆ ਤੂੰ ਅੱਗੇ ਸਿਖਾ ਦੇ
ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਲਾਉਣ ਵਿੱਚ ਯਾਰ ਦੀ ਸਾਡੀ ਤੇਜ ਵਧਾ ਇਹੋ ਜੇ ਬੰਦੇ ਜੀਟੀ ਰੋਡ ਤੇ ਸਰਦਾਈ ਘੋਟਣ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਮਲਕ ਨੱਚਦਾ ਤੇ ਪਿੱਛੋਂ ਲੱਗਦਾ ਦੋ ਸ਼ੇਖ ਆਪਸ ਚ ਚੁਗਲੀਆਂ ਕਰਨ ਡਏ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਹੋਰ ਬਸ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਪਿੰਡ ਵਾਲੀ ਜ਼ਮੀਨ ਵੇਚ ਕੇ ਤੇ ਯਾਦਗਾਰ ਦੇ ਕੋਲ ਲਵੋ ਪਲਾਟ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਕੁਆਟਰ ਬਣਾਵਾਂਗੇ ਕੀ ਬਣੇਗਾ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦਾ ਚੌਵੀ ਨਚਣ ਡੈ ਕੇ ਖੁਸਰੇ ਵੇਲਾ ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬ ਅੱਲਾ ਨੇ ਜਿੰਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੱਦ ਦਿੱਤਾ ਬਾਰਡਰਾਂ ਤੇ ਜਾਓ ਉੱਥੇ ਬਾਰਡਰ ਤੇ ਜਾਲਾ ਲੱਗਾ ਹੈ ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬ ਲਾਂਤੀ ਆ ਬਾਰਡਰ ਤੇ ਕੱਦ ਦਾ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਦੇ ਰੱਖਾ ਲੋਗੇ ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬ ਹਾਂਜੀ ਕਦੇ ਸਾਡੇ ਘਰ ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁੱਕੜ ਨਾਲ ਕੁੱਕੜ ਦੀ ਲੜਾਈ ਵਿਖਾਈਏ ਕੀ ਬਕਵਾਸ ਕਰਨ ਦੇ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਕੁੱਕੜ ਹੋਵੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸੁਰਖੀ ਲਾ ਕੇ ਗਲੀਆਂ 'ਚ ਫਿਰੋ ਚਲੋ ਜੀ ਮਰੇ ਕਿਹੜਾ ਕੰਮ ਹੈ ਐਡਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ੋਹਾ ਹੈ ਹੀ ਸ਼ੋਹਾ ਦਾ ਮੁਰਾਦ ਹੈ ਸਾਡੇ ਘਰ ਆ ਕੁੱਕੜ ਨਾਲ ਕੁੱਕੜ ਦੀ ਲੜਾਈ ਵਹਾਈਏ ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਐਡਾ ਕੰਮ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਵਾਲ ਆਓ ਜੀ ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੱਲਾ ਕੋਈ ਕੁੱਕੜ ਲੜਦਾ ਵਹਾਈਏ ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬ ਦਾਸ ਸਿੱਖਣਾ ਹੈ ਜਰਾ ਪੈਰ ਸਿੱਧੇ ਕਰ ਲਓ ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬ ਕੁਦਕਤਾਰੀਆਂ ਕਰਾਣੀਆਂ ਥੱਲੇ ਚਾਂਜਰ ਦੀ ਪਾਵਾਂ ਛੱਡੀ ਮੈਂ ਹੁੰਦੀ ਡਾਂਸ ਕਰਨਾ ਲਾਣ ਪਿਆ ਰਕਸ਼ੇ ਨੂੰ ਤਾਂ ਗਾੜੀ ਲਾਣਾ ਮੁੰਡਾ ਸ਼ਹਿਰ ਲਾਹੌਰ ਸੋਨੇ ਦੀ ਨੱਚੀ ਨੱਚੀ ਕੇ ਸੀ ਛੱਡ ਜੇ ਮੇਰਾ ਜੋੜਨਾ ਆ ਬੰਦ ਕਰੋ ਆ ਟੂਵਲ ਓਏ ਆਸ਼ਕਾ ਹਾਂਜੀ ਆ ਲਾਂਦੀਆ ਕਿਥੋਂ ਸੀਐਨਜੀ ਗੁਜ਼ਰਾ ਲੈ ਆਇਆ ਯਾਰ ਇਹ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਡਾਂਸ ਕਰਾਉਂ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਯਾਰ ਜਾ ਪਾ ਜਾ ਇੱਧਰ ਆ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਸਾ ਕਲੰਦਰੀ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਹੁੰਦਾ ਹੈ
ਨਿੱਕਾ ਪੁੱਤਰ ਨੀ ਜਿਹਦੀ ਧੁਨੀ ਵੱਡੀ ਸੀ ਉਹਦੀ ਸਾਲਗਿਰਾ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਕੁੜੀਆਂ ਨੀ ਨੱਚਣ ਆਈ ਹੈਨਾ ਉਹ ਜਿਹਨੇ ਵਿੱਚੋਂ ਡੱਬੀਆਂ ਨੀ ਕਮੀ ਕਰ ਲੈ ਗਾਣਾ ਯਾਦ ਫਿਰ ਗੁਜ਼ਰੇ ਦੀ ਸ਼ੇਪ ਨਿਕਲ ਆਈ ਫਿਰ ਕੀ ਫਾਇਦਾ।
ਤੂੰ ਹੀ ਯਾਦ ਕਰ ਲੈ ਉਹਨੂੰ ਚਾਵਲ ਦੇ ਆਹੋ ਨਾ ਕਹੀ ਹੁਣ ਓਏ ਆਹੋ ਨਾ ਕਹੀ ਅਸੀਂ ਤੂੰ ਆਮ ਮਰਾਸੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਵੀ ਤਰਲੇ ਮਿੰਦਾ ਕਰਕੇ ਚਲੇ ਜਾਣੇ ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਢੋਲਕੀ ਪਾੜ ਕੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪਸਤੌਲ ਕੱਢ ਲੈਣੀ ਹੈ ਇਹ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਆਈਡੀਆ ਨਹੀਂ ਚਵਲੇ ਜੀ ਇਹ ਕੁੱਤਿਆਂ ਦੀਆਂ ਪੂਛਲਾਂ ਭੁੰਨ ਕੇ ਖਾਣ ਵਾਲੇ ਆ ਆਹੋ ਨਾ ਕਹੀ ਆਹੋ ਨਾ ਕਹੀ ਅਸਲਾਮੁਅਲੈਕਮ ਮੈਂ ਦੱਸੀ ਸੀ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਮੁੰਡਾ ਬੜਾ ਚੰਗਾ
ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਬਾਤ ਆ ਬਿਆ ਅੱਛਾ ਜੀ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਵੇ ਉਸਤਾਦ ਵੇ ਇੱਟਾਂ ਚੱਟਣ ਵਾਲਿਆ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰੀ ਦੀ ਹੈ ਅੱਛਾ ਜੀ ਤੈਨੂੰ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਆਦਮੀ ਨੇਕ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨਾਲ ਸਾਰਾ ਮੁਆਸ਼ਰਾ ਸੈਟਅਪ ਕਾਇਮ ਹੈ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਆਪਣਾ ਹੋਰ ਸੁਣਾਓ ਤਬੀਤਾ ਮੈਂ ਬੜਾ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਤੈਨੂੰ ਮਿਲ ਅੱਛਾ ਉਹ ਲਤੀਫਾ ਸੁਣਿਆ ਜਿਹਦੇ ਚ ਬਗਾੜਤ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਅਜੀ बाबा जाना या मैं अपने कपड़े पाड़ के तेरे से इल्जाम लावा कोई खुसरा को मरासी बड़े मैं अंडर मैटर खुसरिया मलिक साहब बारे साहब ने हाई मैं मर्जी बारे साहब बड़े बड़े पैसे पढ़ा सी जाइए कौन से पैसे सवेर ने मेहनत करो ने पैसे पढ़ा मेरे रास्ते और हमारे रास्ते और रास्ते और पैसे पढ़ा निकल जाओ तलाश वैसे अगर तो मेरा भरा रहना हो कह रहा हूं सही दिया पैसे पढ़ा चपेड़ मार के मुंह सफेद कर दिया कि निकल जाओ यहां से धक्के दे दे ओए ओए तू एक अद्धी मखलूक दे हाथ चुके जे प्यो दे ते हुण मार के वहा ओए लै जे मां दे ते हुण मार के वहा लै जे दुआं दे ते हुण मार के वहा तू लगे आ मरे मुसलमान ही हो जा देखो खुसरा की तबाही करेंगे आज मैं बुजुर्ग नु क्या मंगन वाले सी चले गए सुल्ताना डाकू वेख्या मलंगी डाकू वेख्या लेकिन मलक डाकू खूब बड़ा जुआन मलक हां बड़ी ताड़ी तारीफा फिर तुम्हारी मुंदरी नहीं हीरे की तारीफा कर दी हो वैसे आपस की गल है मलक साहब किसी चीज की कोई तारीफ करे ना वो चीज फिर मुहब्बत च कीमत नहीं रखी थी हां जी तुसी आप दे मुंदरी एडे बड़े बंदे हो तुसी मुंदरी दे ना कर दे कितों दे लवोगे मैं कल रास्ते मिल दे ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾਓ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਚੀਮੇ ਹੋਏ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਲਓ आपकी कोठी के गेट के सामने हमारी गाड़ी का टायर पंचर हो गया मैं लानत भेजती हूँ कील पर आप ऐसा करें किसी मुलाजिम को भेज के टायर चेंज करवा दीजिए निकाल दिया क्या बड़े नहीं सुन लो मैं सुन नहीं अंदर जाकर दबा तुम बाबा जी आपको टायर चेंज करना आता है हाँ जी मलिक साहब ने सारी जिंदगी गड्डिया रखी वो ड्राइवर साहब पे टायर है देख लीजिएगा मैं आपका हम बड़े मियां का हर तरह का
काम से आए हैं। केड़े काम आए हो जी? मतलब नहीं लगा हम मायूस नहीं करेंगे। ओए गल होई जा, मैं पहले ही आंदा मैं शर्मांदिया रहना ठीक तुहाई गल कर दे नहीं। हमें उम्मीद है कि आप हमें इंकार नहीं करेंगे। इंकार मैं ते आप ही होई जाना इंकार का। मुझे बात बड़ी और मुंह छोटा है। मेरे अमीरा साहब मुझा मुंह बड़ा ते गल छोटी है। तुही करते हो मेरे अलावा? आप ऐसा करके अपने दो गुलामों में से एक गुलाम हमें दे दे। मुलायम चाहिए। हां चलो तो अनाथ नहीं ना हो सकती आशिक उंदर कर दी सके। मैं लानत भेजती हूँ आशिक पर। मैंने आपको कहा ना हम बड़े मियाँ का हर तरह का ख्याल। बड़े मियाँ को दे दे हमें, हम अपना ख्याल रखेंगे उनका। बड़े मियाँ नहीं तनु वारा खाना मैं आशिक। क्यों नहीं वारा खाना? यहाँ की निस्बत काम भी कम होगा, तुम्हारा भी कम दे। और पेंशन नहीं दे वहाँ कट दे कौन पुरवा ले आप बात कर लीजिए आप अभी बात से हो गया है बस बोलते हैं अभी सुन लीजिए बात की अभी से बात कर लीजिएगा चलो तो नहीं चलो ओके यहाँ मैंने कोई नहीं बस यार करो ओ अब मैं यहाँ बंदे ना मैं डाल के काम शुरू कर लगा नाले आएगी या ये थोड़ी ये जना मैं ब्याह करा तू जा ब्याह करेगा बड़ी देर हो गई जब मैंने बाला दी आवाज नहीं मैं तरस गया मैं और ब्याह कराना पा रही मैंने मशीन लैके दी मैं लाया मेरे वापस मैं और भाई ठीक है आता हूँ बुढ़ी का प्यो मन गया प्यो तो अद्धा पागल मन तो तू पूरा पागल लगना खबरदार जे मेरी भाजी ते सौकल लियांदी मैं तेरे टोटे कर दियां इहदे च केड़ी टोटे करन वाली गल है मैं पहली है मैं हूं बस ਇਹ ਇਤਰਾਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜੀ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਦੋ ਤਿੰਨ ਵਾਰੀ ਟੈਲੀਫੋਨ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਹ ਮਲਕਾਨੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੋਈ ਸੀ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਬਿੱਲ ਜੀ 2,53,000 ਰੁਪਏ ਦਾ ਆਇਆ ਹੋ ਤੇ ਮੈਂ 2,55 ਦਾ ਕੱਟ ਕੇ ਚੈੱਕ ਦਿੱਤਾ ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ 2,000 ਰੁਪਏ ਵੀ ਦੇ ਆਉਂ ਨਹੀਂ ਜੀ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਕੈਸ਼ ਮਿਲਿਆ ਨਾ ਚੈੱਕ ਮਿਲਿਆ ਮੈਂ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਯਾਰ ਸ਼ੁਰੂ ਮੈਂ ਚੈੱਕ ਦਿੱਤਾ ਉਹਨੇ ਤੇ ਦਿੱਤਾ ਨਹੀਂ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਚੰਗੇ ਭਲੇ ਖਲੋਤੇ ਹੋ ਕੀ ਹੋਇਆ ਆਸ਼ਿਕ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਾਲਜ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡਾ ਹੱਥ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਸਹਿਨ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੀਤੇ ਨੇ ਕੀ ਮਤਲਬ फ्रॉड कर मैं थाने केस करा देना जी क्योंकि मैं आम आदमी नहीं मेरे वाकफ कार्ड लोग ने केस हो जाएगा ते होएगा ना तुहाडे ते भी हो जाएगा मैं बंदे लै के इत्थे आ जाने ने ओह लावे पिस्तौलां लै के आ जाने ते ऐसी कोई लंबी गल हो जाए मालिक साहब मैं थाने केस कर देना मालिक साहब मेरे ते हाथ ना चुकना ते हुण चुक के विखाओ फिर होर कोई गल नहीं तुहानू हाथ चुकण दी आदत पई बड़े मियां गलत बंदा है दो तीन बारी मेरी बुढ़ी ने छेड़ी है और इसकी गलत आदमी है ये इनका पर्सनल मैटर है बड़े मियां चाहिए वो पर्सनल नहीं है मैटर वो उसे जाके भी छेड़छाड़ कर देगा छेड़छाड़ तो क्या है क्या बड़े मियां चाहिए सुन लो मैं कह रहा हूं ना कि बड़ा मियां ये रहा है ठीक बंदा नहीं है दो तो मलाई ला के खा जाता है दूध से मलाई तो और कौन वो बुजुर्ग उनकी सेहत कमजोर इसलिए बड़े मियां रहने दियो मैं आना मेरी बात सुने आप हमें बड़े मियां क्यों नहीं दे रहे क्या वजह मैं कहता हूं तीन चार छोटे मियां दे देना तुम्हें जोड़ के एक बड़ा मियां बना दे आशिक में कौन सी खूबी है जो आशिक पढ़िया लिखिया बंदा है तू ही तो चंगे बड़े आदमी हो अकलमंद है आप एक सारे दफ्तरी काम भी करना ठीक है और इंश्योरेंस कराऊं लिया 7,00,000 रुपए अच्छा ना कौन सी बात है हां इनका टीम मुंडा और तू ही नहीं ये तो जमीन के पेपर है ये इंश्योरेंस के कागजात नहीं है ये जमीन की खरीदो फरोख्त के कागजात है ये बराबर हां चक नंबर 187 काल में जनूबी में 80 मुरब्बे जमीन है अच्छा 187 तो मेरी जमीन है मतलब कल्ला दादा मतलब बल्द मतलब कल्ला रखा ये खरीदर कौन दे खरीद रहा है आशिक हुसैन ओलान किया ना मुरादा ए चवला ला चवले मेरे ना हंस कर चले गए वो ही गल होने लगी ਤੁਹਾਡੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਤੁਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਬਚਾ ਲਿਆ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਿਹਤ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਦੇਵੇ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਨਿੱਕਰ ਵੱਡੀ ਕਰੇ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਚਾ ਲਵਾਂ ਬੜਾ ਮੀਆਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਨੌਕਰ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਆ ਗਿਆ ਜਿਵੇਂ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੁੱਤੀ ਜੁੱਤੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਫਿਰ ਕੀ ਚਲੇ ਹਮਨੇ ਕਿਹਾ ਆਪ ਹੀ ਹੋਈ ਥੀ ਆਪ ਬਤਾਓ ਹਮ ਜਿਸ ਕੰਮ ਕੇ ਲਈ ਆਏ ਹੈ ਆਪ ਉਸ ਨੇ ਕੀ ਹੋਇਆ ਜੀ ਇਹ ਮੇਰੀ ਸ਼ਾਦੀ ਦਾ ਕਾਰਡ ਹੈ
आप जरूर आइए भाई साहब। मैं नाम पे कहूँ भाई साहब पे आदो ये छाती के साथ बड़िया तारीफा मेरे सामने पैसे देते बड़ी गल सीमा में गया मैं तुम की दसा तारीफा मैं सीमा के घर गया गया प्यो खलोता मैं क्या सलाम अलैकुम वालेकुम अस्सलाम बड़िया तारीफा करे मैं फर्ज अदा हो गया मेरा मैं मुंदरी दे के बाहर आने लगा अगे मैं देखा तो पूरे सिपाही खलोता मैं कहना मैं तेन गिरफ्तार करना है मैं जा यार कहना तेन तेन हाथ घड़ी लाने लग पाया मेन हाथ घड़ी ला ही दी मैं तुई जावे कहे चल थाने चल थाने तुई जावे फिर अल्लाह हाफ़िज़।